हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल टेक कीएस के। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि Redmi A3X में आप अलार्म रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन की, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है ऑप्शन मिलेगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड की, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको बहुत सी रिंगटोन्स मिल जाएंगी। आपको जिस भी रिंगटोन को सेट करना है आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड देन ओके पे क्लिक कर देंगे, तो आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट हो जाएगी। जी हाँ, तो आपके फ़ोन में अलार्म की रिंगटोन सेट हो जाएगी। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। आपको सिंपली डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जिस भी रिंगटोन को सेट करना है आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक करना है एंड देन ओके पे क्लिक कर देंगे, तो आपके फ़ोन में अलार्म की रिंगटोन सेट हो जाएगी।